अगर आज चूहे ने बदला लिया होता तो क्या बिल्ली जिंदा रहती? अगर आपको ऐसी कहानियां पसंद हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो। एक पुराने घर में एक घमंडी बिल्ली रहती थी और वहीं रहता था एक छोटा लेकिन समझदार चूहा। बिल्ली उसे रोज डराती थी क्योंकि उसे अपनी ताकत पर घमंड था। एक दिन वही बिल्ली एक जाल में फंस गई और मदद के लिए रोने लगी। चूहा आया, सब कुछ याद था, फिर भी उसने बदला नहीं लिया। उसने जाल काटा और बिल्ली को आजाद कर दिया। बिल्ली बोली, आज समझ आया, ताकत नहीं, अक्ल और दिल जीतते हैं।